दोस्तों ये खांसी के लिए कैप्सूल आते हैं। अगर खांसी हो रहा है या हल्का जुकाम हो रहा है आपको, तो ये आप कैप्सूल ले सकते हैं। ये कॉफक्रोस के नाम से भी आते हैं, आप कहीं से भी ले सकते हैं मेडिकल से। और इसमें साल्ट होता है, इसमें क्लोरोफिनरामिन, मेलर, डेक्सामेथोर्पन, हाइड्रोक्लोराइड एंड फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल। ये खांसी अगर आपको जुकाम बन रहा है खांसी के साथ, या आपको धसका उठ रहा है बार बार, या आप जो खांस रहे हैं सूखी खांसी हैं, तो आप ये कैप्सूल सुबह शाम ले सकते हैं। इसी साल्ट में आप मेडिकल से ख़रीद सकते हैं जा कर के। ये सुबह शाम आप बड़ों के लिए ही आता है, आप ले सकते हैं।